नमस्कार दोस्तों, एक गाड़ी है ये सुपर स्प्लेंडर BS6। ये देखो, और इसकी हालत देख लो गाड़ी की कितनी बुरी कंडीशन में है। और ये गाड़ी आई है हमारे पास ठीक होने। और इसका आवाज़ का साउंड सुनो गाड़ी का, देखो स्टार्ट करिए। अब इसका साउंड सुना आपने और गाड़ी की कंडीशन देख लो। और ये गाड़ी BS6 है और इसको हम ओके करेंगे। और इसका हाल कितना बुरा है थ्रॉटल बॉडी का, आप ये देखो। ये क्या गाड़ी चलेगी, इसके ऊपर का हाल देखो और ये अंदर का हाल देखो। है ना, इस तरफ से देखो, इसका हालत इतनी बुरी कर रखी है कस्टमर ने कि बस पूछो मत। ये देखो, है ना, ये टोटल बॉडी का हाल। इंजेक्टर क्लीन हो रहा है मशीन से। और ये फ्यूल पंप खोल रहे हैं हम इनका। फ्यूल पंप भी फिल्टर डालेंगे इसका, फ्यूल पंप क्लीन करेंगे इसका, मोटर क्लीन करेंगे। इस गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी ऑयल नहीं निकला है, एक बूंद भी। बुरा हाल कर रखा है गाड़ी वाले ने, इसकी हालत से आपको देखने में लग रहा होगा। और इस गाड़ी को ओके कर रहे हैं हम। ये देखो अंदर का हाल, इसके एल्बो के अंदर का हाल देखो क्या हाल है इसका। इतनी बुरी कंडीशन में गाड़ी होगी तो और BS6 कैसे चलेगी बताइए। नमस्कार दोस्तों, ये देखो, ये वही स्प्लेंडर है जो हमने आपको बुरी कंडीशन में दिखाई थी। और अब देखो गाड़ी तैयार हो गई है। ये इस गाड़ी का देख लो, एक नंबर। और गाड़ी का साउंड सुनाते हैं हम, जो साउंड इसका खड़खड़ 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 कर रहा था। और साउंड सुनना इसका कैसा आ रहा है। स्टार्ट करो बेटा। देखो अब इस गाड़ी का साउंड और गाड़ी की कंडीशन देखो। अगर किसी को भी BS6 बाइक करानी हो अपनी तो हमारे पास ला सकते हो बेफिक्र। और कोई भी दिक्कत हो हम कर देंगे। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना।